अगर आप लोग एक DSLR या फिर मिररलेस कैमरा को यूज करते हो और आपकी भी फोटो या फिर वीडियो के अंदर नॉइस काफी ज्यादा रिकॉर्ड होता है, तो आखिर इसका सोल्यूशन क्या है? सबसे पहला ये कि आपको अपना जो ISO होता है उसको आपको कम से कम रखना है। हो सके तो दोस्तों 400 के आप नीचे ही रखना। अगर ISO को काफी कम करने से आपके वीडियो या फिर फोटो के अंदर ब्राइटनेस काफी ज्यादा कम आ रही है, तो दोस्तों आप करो क्या कि आपकी जो फिजिकल लाइट है उसकी ब्राइटनेस आप बढ़ा सकते हो। तीसरा सोल्यूशन ये है कि आपको एक अच्छा सा लेंस परचेज करना है, जैसे कि एक 50mm या फिर 85mm लेंस। कुछ मैं आपको बेस्ट लेंस और लाइट के लिंक्स में आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा।